हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे पास सैमसंग का एक सेट है, सैमसंग नोट 10 5G। इस सेट में चार्जिंग की प्रॉब्लम है। हम जैसे इसमें चार्ज लगाते हैं तो उसके बाद एक एरर आती है, वो दिखाता हूँ मैं आपको। तो फ्रेंड्स, इसमें जो चार्जिंग की जो एरर आ रही है वो आ रही है मॉइस्चर डिटेक्ट की। इसमें चार्जर के ऊपर आपको दिखाई दे रहा है वाटर ड्रॉप बनी हुई है। तो इसको एक बार हम पावर ऑन भी कर लेते हैं सेट को। सैमसंग नोट 10 5G। तो फ्रेंड्स, जब तक फ़ोन चालू होता है तब तक आप एक काम करें, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स, इसमें जो चार्जर की जो वार्निंग आ रही है, अनप्लग द चार्जर इमीडिएटली, हो गया भाई, ठीक है। ये प्रॉब्लम में आती है। चार्जिंग कनेक्टर में कुछ लिक्विड वगैरह चला जाता है, उसकी वजह से आती है ये। तो फ्रेंड्स जी, इसका सब पीसीबी है। इसमें जो चार्जिंग पोर्ट लगा हुआ है, इस पोर्ट में कुछ लिक्विड मॉइस्चर वगैरह चला जाता है, इस वजह से प्रॉब्लम करता है। तो आज हम इसको अभी रिप्लेस करेंगे। तो फ्रेंड्स, हमने चार्जिंग पोर्ट को रिप्लेस कर दिया है और अब इसको चार्ज लगा के चेक करते हैं। फास्ट चार्जिंग, फ़ोन पे चार्जिंग है वो कनेक्ट हो गई है और फास्ट चार्जिंग है। जो इसमें एरर थी वाटर ड्रॉप की, अनप्लग चार्जर का जो एरर आ रही थी वो अब रिमूव हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। थैंक यू।